मरकतों को आवाज़ सुनवाई से पहले बहुत ज़्यादा शोर रहा जस्ट अला बैरिंग खोले से आवाज़ है थोड़ा भी सुनवे ने है आवाज़ सुनो अगर थोड़ी गाड़ी दे जी आवाज़ है तो तुसा कहीं अच्छे मकैनिक को वन के चेक करवाओ तो अपना फॉल्ट क्लियर करवाओ। बिल्कुल गाड़ी की आवाज़ क्लियर थी गई सही हूँ जस्ट अला बैरिंग फाते से आवाज़ है शोर है अगर थोड़ी गाड़ी के भी कहीं किस्म में शोर है कहीं जी आवाज़ हो तो तुसा अपनी गाड़ी को हाफिज़ ऑटो वर्कशॉप गिन के इंशाअल्लाह तसल्ली बख्श काम थी सी हाफिज़ ऑटो वर्कशॉप ईदगाह रोड कौन सा चली अल्लाह हाफ़िज़।